Alexa, increase the bass. So hey guys, welcome back to the video. This is Mashima from techdocs.com and this is the Amazon Echo 4th generation with the Dolby Atmos support. और यहाँ पर इसको मैंने बाय किया था 15 से 20 दिन पहले and after a long time I am putting the review on the YouTube and this is my total 15 days of review कि मुझे ये स्पीकर कैसा लगा, इसकी क्वालिटी कैसी है, क्या क्या फीचर्स के साथ में आता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एंड आई होप आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। सो लेट्स सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके डिज़ाइन से। तो सबसे पहले यहाँ पर इसके साइज़ के बारे में बात करते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वो है 5.2 इंचेस की एंड जो इसकी चौड़ाई निकल कर आती है वो है 5.7 इंचेस की। यहाँ पर ये स्पीकर आपको 3 कलर ऑप्शन में देखने को मिलता है, ब्लैक, ब्लू एंड वाइट। पर्सनली मैंने ब्लू को प्रेफर किया है। यहाँ पर ये रहा इसका ब्लू कलर, जिसमें जो आपका बेस है वो आपको ब्लू, डार्क ब्लू शेड में देखने को मिलता है एंड जो इसका अपर मैश है वो आपको लाइट ब्लू शेड में देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर जो इसके स्पीकर हैं वो 100% रिसाइकल्ड मटेरियल से बने हुए हैं और बॉटम पर आपको रिंग लाइट देखने को मिल जाती है, जो कि एक RGB रिंग लाइट है, जो कि आपको काफ़ी सारी नोटिफिकेशंस को बता देगी। जब भी आप एलेक्सा को ऑन करते हैं तो आपको सामने एक ब्लू लाइट निकल के आती है और काफ़ी सारे कलर्स में ये लाइट आती है। साथ में यहाँ पर आपको एक पावर जैक देखने को मिल जाता है, जहाँ पे पावर पिन को लगा सकते हैं और उसी के पास में आपको मिलता है 3.5 mm जैक, जिसमें अपनी ऑडियो को इनपुट या फिर उसका आउटपुट भी ले सकते हैं किसी बड़े स्पीकर के साथ में। तो ये है इसका एक बेसिक ओवरव्यू इसके डिज़ाइन के बारे में, इसके ओवरव्यू के बारे में। यहाँ पर जो आपको इसमें स्पीकर मिलते हैं, आपको 3 स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। एक बूफर मिलता है जो कि ये 3 इंच का, जो कि आपको बेस प्रोवाइड कराता है और यहाँ पर आपको 2 ट्विटर्स मिल जाते हैं 0.8 इंचेस के, जो इस बूफर के साथ मिलकर काफ़ी अच्छा आउटपुट आपको प्रोवाइड कराते हैं। Stereo sound that adapts to any room. एंड द सेकेंड थिंग इज़ दैट कि ये स्पीकर आता है डॉल्बी एटमॉस के साथ में, जिसकी मदद से आपने जो भी डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट्स, ऑडियो सपोर्ट कंटेंट है वो आप इस पर देख सकते हैं। इवन जो भी अमेजॉन प्राइम का जो कंटेंट होता है वो सारा डॉल्बी एटमॉस ऑडियो के साथ में आता है, डॉल्बी ऑडियो के सपोर्ट के साथ में आता है। तो डेफिनेटली आप उस चीज़ को इंजॉय कर सकते हैं इसके ऊपर। एंड जो मेरे हिसाब से जो इसका एक्सपीरियंस रहा है साउंड का, वो डेफिनेटली काफ़ी ऑसम रहा है। अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल दूँ तो यहाँ पर एलेक्सा play a song. Here's Spotify. Alexa, stop. ओके, द साउंड क्वालिटी इज़ वेरी लाउड बिकॉज एज यू ऑल सीइंग दैट कि मैंने यहाँ पर एलेक्सा को इस टाइम पर फुल वॉल्यूम पर यूज़ किया था और जो ये आवाज़ है मेरी खुद की आवाज़ नहीं सुन पा रही थी। तो आई नो सुन लेती, बट दिस इज़ साउंड क्वालिटी एंड साउंड क्वालिटी इज़ वेरी लाउड। एंड यहाँ पर अगर मैं आपको इसकी थोड़ी और साउंड क्वालिटी की टेस्टिंग कराऊँ तो सो here is the example of Dolby Audio and you can hear it clearly that what type of sound it produce. So let's start. To see if we could become something more. So when they needed us, we could fight the battles That they never could. I think yeah, so in time, you will know what it's like to lose. To feel so desperately that you're right, yet to fail all the same. so I think okay, so I think we should stop the sound and because of a copyright strike. So
When we place a sound then the surface of like ये जो मेज है वो बाउंस हो रही थी बेस की वजह से, तो यू कैन इमेजिन दैट कि इसमें आपको कितना बेस मिलता है। सो ये थी इसके एक साउंड क्वालिटी टेस्ट, एंड रियलिटी में अगर मैं आपको बताऊं तो डेफिनेटली साउंड काफ़ी अमेजिंग निकल के आती है। एंड गाइस इसमें आपको ब्लूटूथ लो एनर्जी BLE एंड अमेजॉन साइड वाक का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से जो भी लो एनर्जी ब्लूटूथ डिवाइसेस हैं जैसे कि बल्ब हो गए, आपके स्मार्ट स्विचेस हो गए, स्मार्ट लाइट्स हो गए, तो वो सारी आपके इसके साथ कनेक्ट हो सकती हैं एंड वो काफ़ी अच्छे से काम करेंगी इस जनरेशन में। एंड बिकॉज ऑफ दैट कि ये एक स्मार्ट स्पीकर है तो ओवरऑल आपको सारे स्मार्ट ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर जो मेन की पॉइंट निकल कर दैट इज़ द साउंड क्वालिटी, तो मैंने आपको साउंड क्वालिटी सुना दी है, डेफिनेटली काफ़ी ऑसम साउंड क्वालिटी निकल के आई है। एंड यहाँ पर अगर बात करते हैं मेन पॉइंट विच इज़ द एलेक्सा, सो यहाँ पर आपको कुछ फीचर्स मिलते हैं लाइक अपने एलेक्सा के कमांड को चेंज कर सकते हैं। इफ़ यू वांट टू चेंज अ नेम फ्रॉम एलेक्सा टू एनी अदर देन यू कैन चेंज इट। एंड अगर यहाँ पर हम बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में, तो इसमें आपको AZ1 न्यूरल चिप देखने को मिल जाती है, जिसकी मदद से जो आपकी प्रोसेसिंग है वो डेफिनेटली काफ़ी फास्ट हो जाती है एंड जो आपका टॉक बैक है वो काफ़ी अच्छे से हो जाता है, कि जो कन्वर्सेशंस है एलेक्सा के साथ में वो काफ़ी अच्छे से हो जाती है। एंड दिस लेटेस्ट वर्जन ऑफ Amazon Echo 4 जनरेशन ऑल्सो हैव अ एज क्लाउड फीचर दैट गिव्स यू अ बेटर आउटपुट, बेटर कन्वर्जेशन आउटपुट rather than the Amazon server। एंड फाइनली अगर बात करते हैं इस Amazon Echo के प्राइसिंग की, तो ये आता है 8000 रुपीज़ की प्राइस पॉइंट पर। इसका छोटा वेरिएंट आता है जो कि स्टार्टिंग वेरिएंट है वो आपको 4000 रुपीज़ की प्राइस पर देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलता है। ओवरऑल सारे फीचर्स सेम है, बट ये जो आता है वो है Dolby Atmos सपोर्ट के साथ में, जिसमें आपको ऑडियो क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा मिलती है। और ओवरऑल अगर बात करते हैं ऑडियो क्वालिटी को, डेफिनेटली भी प्रेफर स्मार्ट स्पीकर फॉर द ऑडियो क्वालिटी, तो डेफिनेटली ऑडियो क्वालिटी काफ़ी ऑसम है इस स्पीकर की। बट if you want a smart speaker for making your home smart, and if you have a more than budget then you can buy this, and if you don't have budget like you have the budget for the 4000 rupees under the 5000 rupees, then you can purchase the Amazon Echo 4 generation. That would be a better deal for you. And if you want to purchase this Amazon Echo 4 generation for only reason that this Echo supports the Dolby Atmos, then I think this is the bad decision for yourself. Like you should don't buy this speaker at the 8000 rupees price, because इस प्राइस पर आपको काफ़ी अच्छे Dolby Atmos सपोर्ट होम थिएटर देखने को मिल जाएंगे जो इससे फार बेटर क्वालिटी आपको प्रोवाइड कराते हैं। एंड इफ़ यू हैव अ बजट देन यू कैन clearly buy this speaker, because this is the one of the best speaker at this price segment, because यहाँ पर एप्पल का होम पॉड भी आता है और उसके हिसाब से मुझे जो ये स्पीकर वो डेफिनेटली काफ़ी ऑसम लगा है। बाकी अगर बात करते हैं होम थिएटर सिस्टम की, तो मैंने रिसेंटली अमेजोन पर स्क्रॉल कर रहा था तो मुझे एक होम थिएटर सिस्टम मिला। आई थिंक यू शुड प्रेफर दैट होम थिएटर सिस्टम, एंड दैट होम थिएटर इज़ नॉट स्पॉन्सर्ड बाय दैट ब्रांड, दिस इज माई पर्सनल प्रेफरेंस। एंड इफ यू वांट टू परचेस अ Dolby Atmos support home theater system, then you can purchase this boAt home theater system, and the best buy link of that product given in the down below of the description, and you can purchase through that link. So guys, this is the whole video, and if you are enjoying this video till now, then make sure to hit the subscribe button and also press the bell icon to get my all notifications every day. And guys, this is the whole video, and I met you in the next one.